ताज़ा तरीन वीडियोज़ के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर भी क्लिक करें ताकि हर वीडियो आपको मिले सबसे पहले। आपको यहाँ अहम खबर देंगे। भारतीय शहर मुंबई में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी है। 107 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चलने वाली हवाओं ने निज़ाम ज़िंदगी तहरम भरम कर दी। तूफानी बारिशों ने मुंबई में 22 साल रिकॉर्ड तोड़ दिया, जबकि अब तक 331 मिलीमीटर से ज़ायद बारिश रिकॉर्ड की जा चुकी है। आपको एक वीडियो दिखाते हैं कि शदीद हवाओं के बाइस दरख्त किस तरह हवा में झूलते रहे। Oh, coconut wine just now. Yeah. It might come here also. I think we should keep